चलती गाड़ियों में आग क्यों लग जाती है, क्या आप जानते हैं? अक्सर देखा जाता है कि लोग ट्रैवल कर रहे हैं और उनके इंजन में आग अचानक भड़क उठती है और पता नहीं चलता कि ये क्या रीजन है, क्या हुआ। चलिए आपको बताता हूँ। पॉइंट नंबर 1, इंजन ऑयल या पावर ऑयल लीक होना। इंजन ऑयल या पावर ऑयल जब लीक होता है और गाड़ी उस टाइम गर्म होती है, लीक होने वाला ऑयल गर्म हिस्सों तक पहुंचकर शोला बन जाता है और जिसकी वजह से आग लगने का खतरा होता है और अक्सर ऐसे ही गाड़ियों में आग लग जाती है। इलेक्ट्रिकल वायरिंग के शॉर्ट होना। इलेक्ट्रिकल वायरिंग के शॉर्ट होना, बाज़ दफा लोग हल्की वायरिंग करवाते हैं या वायरिंग जब वो मैकेनिक के पास ले जाते हैं तो वायरिंग को टेप शेप से वो लगा देते हैं, जिसकी वजह से अक्सर वायरिंग शॉर्ट हो जाती है और वायरिंग जब शॉर्ट होती है तो फिर आग लगने का खतरा होता है और इस वजह से अक्सर गाड़ियों को आग लग जाती है। नंबर 3, इंजन को ओवर हीट होना। ओवर हीटिंग से इंजन ऑयल जलने लगता है और उस वजह से किसी भी रबड़ या किसी भी नाजुक हिस्से को हीट पहुंचने से आग लगने का खतरा होता है और अक्सर इसी वजह से ही आग लगती है। पॉइंट नंबर 4, गैर मेयारी या गलत मॉडिफिकेशन। लोग मॉडिफिकेशन कराते हैं, लाइटें बड़ी लगवाते हैं, जिसकी वजह से वायरिंग शायरिंग के जलने का खतरा होता है और इस वजह से अक्सर बेशतर गाड़ी में आग लग जाती है। जब हम गाड़ी में मॉडिफिकेशन करवाते हैं तो मॉडिफिकेशन के साथ साथ गाड़ी में वायरिंग भी चेंजिंग करनी पड़ती है और जब आप किसी गलत जगह पे वायरिंग करवाएंगे उससे कहीं ना कहीं गाड़ी में खतरा होता है, जिसकी वजह से अक्सर मॉडिफिकेशन वाली गाड़ी में आग लग जाती है। ढीला या टूटा हुआ फ्यूल इंजेक्शन नोजल। अगर नोजल से फ्यूल लीक हो, गर्म इंजन या पार्ट्स पर गिरकर फौरन आग लग सकती है। ज्यादातर लोग समझते हैं कि गाड़ी में आग फ्यूल टैंक की वजह से लगती है, हालांकि ऐसा नहीं होता। ये गलत मॉडिफिकेशन, गलत वायरिंग, इन्हीं गलतियों की वजह से आग लगने के चांसेस होते हैं, जो अभी ये मैंने आपको पहले बताई। अगर चलती गाड़ी में आग लग जाए तो हमें क्या करना चाहिए? फौरन गाड़ी को साइड पे करना चाहिए, गाड़ी का इंजन बंद होना चाहिए। अगर उसमें फैमिलीज या कोई भी है वो गाड़ी से बाहर निकल जाए। अगर गाड़ी छोटी है तो बोनट के नीचे से फायर स्प्रे करें और बोनट को मुकम्मल नहीं खोलें और ये स्प्रे बहुत ईजिली किसी भी दुकान से मिल जाता है। 500-1000 रुपए का, इससे ज्यादा अमाउंट का नहीं है। बोनट को आपने कभी भी पूरा नहीं खोलना, उससे निकलने वाली आग या पानी आपके ऊपर आ सकता है। अगर ज्यादा आग हो तो फौरन रेस्क्यू 1112 को कॉल करें। गाड़ियों के हवाले से किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए हमारा चैनल RT डिजिटल को सब्सक्राइब करें। नई आने वाली गाड़ियों की तमाम मालूमात आपको इसी चैनल पे मिलेंगी।